जब हवा मुझे छूती है, मैं घर की थकान सोख लेती हूँ। चुपचाप खड़ी हूँ, पर असर गहरा छोड़ती हूँ। मैं सिर्फ एक पौधा नहीं हूँ, सांसों की रखवाली करती हूँ। मेरी पत्तियों में दवा है, मेरी खुशबू में सुकून है। मैं छोटा सा अदरक हूँ, लेकिन असर गहरा छोड़ता हूँ। गले की खराश हो या ठंडी सुबह, मेरी तीखी गर्माहट शरीर को जगा देती है। मैं सिर्फ स्वाद नहीं, ताकत भी हूँ। मैं पाचन सुधारता हूँ, सूजन कम करता हूँ और मतली में राहत देता हूँ।